अस्सलाम वालेकुम सब दोस्त खैर खरीत नो तुसा सारे यूट्यूब चैनल ले पियो किसान मूवीज़ ते पेज भी किसान मूवीज़ दे नाम ले पियो। पहले तुसा सारे चैनल को सब्सक्राइब करो ते पेज को लाइक करो। असा वाला फिर असा अपना विलाग शुरू करने। सारा विलाग ये है कि अज सारे इलाके ते धुंध ते हल्की हल्की बारिश है ते ठंडी ठंडी हवा है। तो पिछो माहौल लेते पे सुना कितनी ठंडी हवा है ते काफ़ी सर्दी है आज बहुत। आज मतलब आज कने बारिश का सिलसिला शुरू है। हाल तक भी बारिश शुरू है किन में ते तो बारिश भी दिखे ने वीडियो ते यार। तो ये भी गुजारिश करने हैं सारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करो ते तुसा वीडियो वॉच भी करें लेकिन सब्सक्राइब सारे वीडियो करने मेहरबानी की करो। हूँ असा तो अपना मौसम दिखे ने अपने गाँव का तो इंशाल्लाह पसंद। दोस्तों उम्मीद कर रहे हैं कि थोड़ा वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो दी करने पाए थी एंड। अगर सारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।